बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट बड़ गोटाई शक्तिशाली होउची बात्या गैब्रिएल आहरी अति भयंकर हेबा नहीं सतर्क सूचना जातीय स्थिति परिस्थिति लागू हाई अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग भांगिबो घर द्वार उड़ाइबो छात आ सेपटे बढ़ुची ताती राज्य में आहरी 4 दिन रहिबो शीतर परिबा दिन रे खरा राति को थराइबो शीत। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिमा क्रिएशन स्पेशल तबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे न्यूजीलैंड रे भीषण मात्रा रे बन्या और भूस्खलन परे एबे समग्र देश को सामुद्रिक झड़ गैब्रिएल विपद माड़ी बसिছে याकु आखि आगे रखी देश में जरूरीकालीन परिस्थिति लागू कर जाइছে। एही प्राकृतिक विपर्यय समय बहु धनजीवन हानि आशंका समग्र देश में इमरजेंसी लागू करिसेंती न्यूजीलैंड सरकार। या सब देश को विमान चलाचल बंद कर दैछंती। देशर 6टी अंचल में जातीय जरूरीकालीन परिस्थिति लागू कर जाइथवा नै आज न्यूजीलैंड सरकार पक्षरु एक प्रेस रिलीज रे विज्ञप्ति प्रकाश पाइছে। एही 6टी अंचल मध्य देशर नॉर्थलैंड आकलैंड टाइराबिटी बाइकोटा हाक्स बे ऑफ फ्लेटिंग सामिल अछि। सामुद्रिक झड़ प्रभाव में देशर बहु अंचल में क्षिप्र बेगरे बन्या हेबा सह प्रबल वर्षा भी होउछि। वर्षा एवं प्रबल पवन जोगु न्यूजीलैंड रे 40,000 रु अधिक घरे विद्युत सरबराह बंद हो जाइছে। याकु आखि आगे रखी सरकार पक्षरु 100 विमान उड़ान को बातिल कर दिया जाइছে। या जोगु देश में बहु क्षयक्षति होइছে एवं व्यापक बन्या परे न्यूजीलैंड रो उत्तर द्वीप रे भूस्खलन घटिছে। सामुद्रिक झड़ प्रभाव में न्यूजीलैंड कर्माडेक द्वीपपुंज में 6.1 मैग्निट्यूड भूकंप अनुभूत होइছে। तबे भूकंप रे सेपरी कोनोसी क्षयक्षति होई नथुवा जणा पड़िছে। तबे न्यूजीलैंड इतिहास रे यह तृतीय घटना बोली कहा जाउथ्या बेले तृतीय थर पई देश रे जातीय जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा कर जाइছে। न्यूजीलैंड रो जरूरीकालीन मंत्री इमरजेंसी लागू विज्ञप्ति उपरे घोषणा करिया पूर्व प्रधानमंत्री समेत अन्य वरिष्ठ अधिकारी सहित भी आलोचना करथिले। तबे सांप्रतिक स्थिति को दृष्टि रखी देश में जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा करने निमंते उभय शासक और विरोधी एकमत होगा पर जरूरीकालीन परिस्थिति लागू कर जाइछि। आ सेपटे रात्रि कमिबो दिन में बढ़िबो तापमात्रा फेब्रुआरी एप्रिल और मे रो अनुभूति रात्रि शीत दिन में खरा एपर किछि स्थान में अनुभूत हेबो तापमात्रा। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आज राति आसंता 4 दिन पर्यंत भारत पाखापाखि 3 डिग्री पर्यंत खसिबो तेणु किछि स्थान में हल्का मध्यम धरणर शीत अनुभूत हेबो। अन्यपटे राज्यर दिन तापमात्रा रेकर्ड करिबो बोली अनुमान कर जाइछि। 2 दिन पर पुणी राज्य को फेरिबो प्रचंड खरा असह्य तातीरे सिझिबो सारा ओडिशा।